कि झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, कि झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, उठो नौजवानों फिर से इंकलाब आया है। यह इंकलाब जो निकला है आज सीनों से, यह आफताब जो निकला है आज हक के जीनों से, ये जुल्म के पर्दों को फाड़ डालेंगे, ये जुल्मी सरकारों को उखाड़ डालेंगे। तुम लाख चला लो गोलियां ये कम नहीं होंगे, शीश कटेंगे लेकिन गम नहीं होंगे। तो जैसा कि आज सभी जाना, आज जिस हाथ में लाठी है, इसी लाठी के दम पर एक महात्मा पूरा अंग्रेज के खदेड़ के बाहर कर दिया। आज उसी लाठी के माध्यम से हमने खेल प्रतियोगिता में अपना जोहर दिखाई रहा है। साथ ही साथ आज जितना भी नौजवान के हाथ में लाठी है, और जिन लाठी के साथ जितना खूबसूरती नौजवान सब में लगा है, यह हाथ में कलम नहीं होना चाहिए। अगर लाठी पकड़ के गांधी बनने की कुबत होना चाहिए, तो कलम पकड़ के कलाम बनने के भी साहस होना चाहिए। आज भारत देश चाहे झारखंड राज्य की बात करा, आज इसी प्रकार नौजवान के जोश जुनून के साथ भर के अपन राज्य, अपन देश, अपन समाज के सोचे के दरकार है। आज अपना राज्य में जाके अपन प्रदर्शन दे रहा, तो कहीं ना कहीं एक उद्देश्य रहा, एक सोच रहा है। इसी सोच के साथ या झारखंड में बीते 2 साल से चाहे 1932 के खतियान रहे, या 60-40 के नियोजन नीति रहे, या ये भी नीतियां रहे, जगर लई के अपना राज्य में आंदोलन चल रहा है, जगर में सबके भूमिका रहा है, जगर में सबके अपनी भूमिका के निर्वहन करना है। ज्यादा समय हम जो नहीं लगे, ये खातिर ज्यादा समय नहीं लगे कि लाठी लड़ाई कार्यक्रम लगे। हम जो चाहते कि जितना समय लाठी लड़ने वाला साथी सब के मिलते उतना बेहतर है। एक पंक्ति के साथ हम बात के खत्म कर वही कि मंदिर में दाना चुनकर चिड़िया मस्जिद में पानी पीती थी, कि मंदिर से दाना चुनकर चिड़िया मस्जिद में पानी पीती थी, राधा की चुनरी कोई सलमा बेगम सी थी। कि मंदिर से दाना चुनकर चिड़िया मंदिर में, कि मंदिर से दाना चुनकर चिड़िया मस्जिद में पानी पीती थी, और राधा की चुनरी कोई सलमा बेगम सीती थी। एक था प्रेमचंद, एक था प्रेमचंद जो बच्चों को ईदगाह सुनाता था, और एक था रसखान जो रघुपति राघव गाता था। ये हिंदुस्तान की खूबसूरती है। इस एक लाइन में हिंदुस्तान की खूबसूरती को दर्शाया गया है। आज धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर बांटने वाले बहुत लोग हैं, लेकिन एक छोटी सी पंक्ति में बड़ी सुंदर कि मस्जिद में दाना चुनती थी वो चिड़िया, मस्जिद में दाना चुनती थी और मंदिर में पानी पीती थी। कोई सलमा थी, नाम से ही लग रहा है कि कोई मुसलमान खाला होगी। वो राधा की चुनरी सीती थी, नाम से लग रहा है कोई हिंदू परिवार में पली बड़ी होगी। कितनी सुंदर इस कविता की लाइनें हैं कि एक था प्रेमचंद, प्रेमचंद का जैसे ही नाम तो कोई हिंदू का जिक्राता है, कि एक था प्रेमचंद जो लोगों को ईदगाह के बारे में बताता था। प्रेमचंद यानी हिंदू था, लेकिन लोगों को ईदगाह की कहानी सुनाता था। और एक था रसखान जो नाम से लग रहा है मुसलमान, लेकिन रघुपति राघव का था। यह है हिंदुस्तान हमारा। इसलिए आज तमाम नौजवानों को मेरा यही संदेश होगा कि लाठी लेकर गांधी तो कलम पकड़कर कलाम बनकर इस राष्ट्र का निर्माण करना है। यही हमारा ध्येय होना चाहिए। सभी को जवाब आता है। फिर से एक बार मुबारकबाद, बहुत बहुत धन्यवाद।